हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम इस एलईडी बल्ब को रिपेयर करेंगे। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इस एलईडी बल्ब को खोल कर देख लेंगे कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो चलिए सबसे पहले खोल लेते हैं। ये देख सकते हैं पूरी एलईडी प्लेट टूटी हुई है। मैं एक बार ड्राइवर को भी चेक कर लूँगा कि अंदर से ड्राइवर ठीक है, ये वो भी गड़बड़ है। मैं एक वायर ले लेता हूँ, इसको दोनों पॉइंट पर टच करूँगा। अगर सही रहा तो स्पार्क करेगा, वरना गड़बड़ है तो नहीं स्पार्क करेगा। तो चलिए एक बार चेक कर लेते थे। ये देख सकते हैं स्पार्क कर रहा है, तो इसका मतलब ड्राइवर सही है। तो इसका मतलब प्लेट पूरा ख़राब है। तो एक बार मैं प्लेट को पूरा चेंज कर दूंगा। तो चलिए एक बार चेंज कर लेते हैं। ये देख सकते हैं इतना सारा प्लेट है, मैं इसमें से एक लगा दूंगा। तो चलिए एक बार लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं।